अस्सलाम वालेकुम गाइस, गुड मॉर्निंग। तो कैसे हैं आप सब? मैं भी खैरियत से हूँ। और आज का मौसम बहुत ही खुशगवार होया हुआ है। बहुत ही बारिश हो रही है। और आज ठंड भी बहुत ज़्यादा है, रात से बारिश हो रही है। तो गाइस चेक करें, बारिश थम चुकी है और बहुत ही अच्छा मौसम हो गया है। लेकिन ठंड भी बहुत ज़्यादा है। और अभी मज़ीद सुना है कि तूफ़ानी बारिशें रहनी है 2-3 दिन। तो गैस बारिशें तो सही हैं लेकिन गंदम के लिए सही नहीं है। गंदम की कटाई का सीज़न है तो फिर उसके लिए तो ये बारिशें सही नहीं हैं। बेचारे किसानों के लिए तो बहुत ज़्यादा नुकसान होगा ये। तो दुआ करें ये बारिशें रहमत से रहमत ना बन जाएं। तो गैस सामने वालों की छत पे चील आई बैठी है, अपने आप को सुखा रही है। और ये एक और। Many तो hours आज later. खाने में है मटर पुलाव और सवैयाँ। मजेदार। ये 2000 years later. तो वैसे खाना शाना खा लिए, मटर पुलाव बहुत अच्छा था। और ये ठंडे ठंडे मौसम में ठंडी ठंडी सवैयाँ, आए हाय हाय। तो व्लॉग तो ये था मेरा आज का व्लॉग। उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आया होगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। मिलते हैं आपको अगले व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।